आज हम सीखेंगे कैसे घर में ही एम्पलीफायर बनाया जा सकता है, वो भी घर के पुराने इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों से। चलो हम देखते हैं ये कैसे बना है। ये है इसका एडजस्ट फैन जो हीटिंग को कंट्रोल करने में काम आता है, और ये है इसकी पावर आईसी जो आवाज़ बढ़ाने में मदद करती है। ये एक पुराने एम्पलीफायर से निकाला गया है, और ये स्पीकर है इसका जो आवाज़ देता है, और इसमें ब्लूटूथ की भी सिस्टम दिया गया है। ये हमने ब्लूटूथ सिस्टम लगाया है जो बड़े आसानी से फ़ोन में काम करता है। ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप बड़े आसानी से इसको बना सकते हैं। अगर आपको एम्पलीफायर बनाना है तो आप हमसे ज़रूर पूछ सकते हैं, हम आपको जानकारी देंगे ये कैसे बना। हम आपको चला के दिखाते हैं कि ये कैसे काम करता है। हम ये देखेंगे कि ये कैसे काम करता है। ये इसका एडजस्ट फैन चलने लग गया है जो हीटिंग कंट्रोल करने में काम आता है। ये स्पीकर इसका ऑन हो गया है। हम आपको दिखाते हैं कि कैसे ये इसका एम्पलीफायर ऑन हो गया है, और इसमें ब्लूटूथ की भी सिस्टम दिया गया है। हम आपको ब्लूटूथ ऑन करके दिखाते हैं कि कैसे ब्लूटूथ इसमें काम करता है। कि ये बात सही है कि झूठ, आप स्वयं देख लें। ये ब्लूटूथ ऑन हो गया है जो ब्लूटूथ मोड। इसमें हमने ब्लूटूथ का भी सिस्टम दिया है जो काम आता है। ये इसका फ्रंट है और ये इसका बैक। एक फ्यूज लगा है, इसमें एक माइक का सिस्टम दिया गया है, ऑडियो वीडियो केबल का भी सिस्टम दिया गया है। हम ऐसी बहुत सी नई नई चीज़ें बनाते रहते हैं। अगर आपको ये चीज़ें सीखना है, बनाना है, हमसे ज़रूर जुड़ें। हम आपको ऐसी नई नई जानकारियाँ देंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप लाइक और सब्सक्राइब करेंगे तो हमें पता लगेगा, ऐसे ही हम बहुत सी नई नई वीडियो बनाने में मदद मिलेगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर हमसे जुड़ने में हमारी सहायता करें कि हम और भी कुछ नया बना पाएँ। ये मेरा नया चैनल है, अगर आप मदद करेंगे तो हम ऐसे बहुत सी चीज़ें लाएंगे।